बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं अहमद फराज और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक पेज। तो माशाल्लाह जी, आज एक बार फिर चोलस्तानी बछड़े लेकर हाज़िर हूँ। माशाल्लाह दरमियाने बछड़े हैं। ये पहले नंबर का बछड़ा देख लें आप। माशाल्लाह मुंह से 2 दांत है। वज़न इसका जो है वो तकरीबन 6.5 से 7 मन है। खूबसूरत बुल है कुर्बानी के लिए। माशाल्लाह जी, चेक करें। लोकेशन मैं आप दोस्तों को बता दूँ। लोकेशन ज़िला रहीम यार ख़ान, तहसील खानपुर, कटोरा। ये चेक करें माशाल्लाह। क्योंकि बछड़े ज़्यादा हैं और ये अगर इनको खोलेंगे तो तंग करेंगे, भागेंगे। और यहाँ पे फार्म तो अवेलेबल है नहीं। ये बछड़े चेक करें, आपको एक नज़र डलवाते हैं। ये देखें जी माशाल्लाह, इनमें से 8 बछड़े 2 दांत हुए हैं अभी, और बाकी 14 बछड़े इनमें से खीरे हैं। ये चेक करें जी दोस्तों माशाल्लाह। ये जो 1 2 3 ये रेड और ये जो मक्खी चीना है, ये 4 हो गए। ये 2 दांत हैं। वो एक खड़ा है और एक ये वाइट खड़ा है। ये 6 हो गए। ये 2 दांत बछड़े आपको दिखा रहे हैं, और एक वो रेड वाला 7 हो गए। और एक और साहिवाल का बछड़ा है, वो आपको दिखाते हैं, वो भी 2 दांत है। बाकी ये वो नज़र आ रहा है आपको माशाल्लाह, वो भी तकरीबन 4.5 मन मीट वेट है। क्योंकि मैं दूर से वीडियो बना रहा हूँ तो शायद आपको छोटा नज़र आए। ये चेक करें बछड़ा। और ये खीरे बछड़े चेक करें जी माशाल्लाह, ये सारे खीरे हैं। ये भी फॉर सेल हैं। अगर किसी को अवेलेबल हो, किसी को चाहिए हो तो मुझसे रब्ता कर सकता है। मौके पे आना चाहे तो मौके पे भी दे सकता है। जो 8 बछड़े हैं, इनकी डिमांड है जी 3,60,000 रुपये पुट्ठे के हिसाब से। जो 8 के 8 लेगा 3,60,000।